बड़ा ही प्यारा और बड़ा ही यूनिक एयरप्लेन आ गया स्टॉक में, जो कि रिमोट कंट्रोल रिचार्जेबल है। इसकी लुक भी बहुत ही प्यारे और इसका कलर कम्बिनेशन भी बहुत ही अच्छा है और इसका साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। ये देखें, इस तरह की प्यारी सी पैकिंग में आता है। बहुत ही ब्यूटीफुल गिफ्ट है बच्चों के लिए। तो लिमिटेड सा स्टॉक है, जल्दी जल्दी ऑर्डर करें उससे पहले कि स्टॉक खत्म हो जाए। इसकी फ्लाइंग वीडियो भी आपके साथ बहुत ही जल्दी शेयर करेंगे। इसके अलावा हमारे पास मुख्तलिफ किस्म के ड्रोन्स और टॉयज़ की और भी बहुत सारी वैरायटी मिलेगी। तो जल्दी जल्दी हमारी वेबसाइट विजिट करें या व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करें।